टाइम लगेगा इस पूरे बे को कंप्लीट होने में? और मुझे ये भी बताया जा रहा है कि ये कमर्शियल हब होगा, तो इन फ्यूचर जो ग्राफिकली हम देखते हैं हमें यहाँ पे क्या क्या नजर आएगा? अभी जो ये फायर बेस एरिया का नाम है इसलिए है कि क्योंकि ये एम्बैंकमेंट के जो राइट साइड पे आपको एरिया नज़र आ रहा है ना, इस जोन 3 इसको फायर बे कहा जाता है। तो अभी इस प्रोजेक्ट का नाम भी रिवर ट्रेनिंग वर्क्स अलोंग फायर बे। जब ये एम्बैंकमेंट का काम कंप्लीट हो जाएगा, बंद बनाना कंप्लीट हो जाएगा, तो फिर उसके बाद कमर्शलाइजेशन और ये साइट पे कंस्ट्रक्शन वगैरह स्टार्ट की जाएगी। तो अभी जो ये प्रोजेक्ट है इसका 1 साल का टेन्योर है और हमारा जहाँ तक एक्सपेक्टेड है कि ये विदिन 6 मंथ्स और 7 मंथ्स कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है। अभी इसकी 1 किलोमीटर के जो स्ट्रेच है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है और जो बाकी 2 किलोमीटर है वो उसके बाद स्टार्ट किए जाएंगे।